क्या आपको या आपके बच्चों को सर्दी, खांसी या अस्थमा की शिकायत रहती है? तो ये पोर्टेबल नेबुलाइजर आपके लिए वरदान है। ये दवाई को बारीक भाप में बदल देता है, जो सीधे फेफड़ों में जाकर सांस लेने की तकलीफ को तुरंत दूर करता है। ये इतना असरदार है कि बंद नाक और गले की खराश में भी जल्द आराम देता है। और सबसे बड़ी बात, ये बिल्कुल साइलेंट है। अब भारी मशीनों की जरूरत नहीं। अपनी फैमिली की अच्छी सेहत के लिए इसे आज ही ऑर्डर करें और आपको कहीं जाना न पड़े इसे खरीदने के लिए, या परेशान न होना पड़े कि कौन सा ओरिजिनल है, कौन सा खरीदें। इसके लिए मैं आपको इसे खरीदने का डायरेक्ट लिंक देती हूँ। तो इसे खरीदने के लिए आपको सबसे पहले मेरी प्रोफाइल में आ जाना है और फिर यहाँ आपको मेरे बायो में दिए गए इस लिंक पर क्लिक करना है और फिर नंबर 106 पर क्लिक करके यहाँ से बिना किसी प्रॉब्लम के खरीद लीजिए।